आपके पास वीवो T2 है, T2X है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप स्क्रीन लॉकिंग साउंड को कैसे टर्न ऑफ कर सकते हैं। ये आपकी स्क्रीन है, यहाँ पे आप इसको लॉक कर रहे हैं या अनलॉक कर रहे हैं, तो देख सकते हैं एक साउंड आ रहा है। तो इस साउंड को आप कैसे टर्न ऑफ कर सकते हैं, तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे स्क्रीन लॉकिंग साउंड, ये जो ऑप्शन है इसको बंद कर देंगे। इसके बाद बैक कर लेंगे। देख सकते हैं अब यहाँ पे लॉक करो अनलॉक करो कोई भी साउंड नहीं आ रहा किसी भी तरफ से। बाकी यहाँ पे टच के साउंड की बात अलग है, टच साउंड आपको बंद करना है तो वो आप बंद कर सकते हैं, जो टच करने पे साउंड और वाइब्रेशन हो रहा है। तो इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।